ये रियल वर्ल्ड है। यहाँ पे यार माँ चिंता करेगी भाई, इतने तकलीफ और दर्द के बाद तुम्हें पैदा किया उन्होंने। ये मूवी वाली माँ थोड़ी ना है कि करण अर्जुन सामने मर गया फिर भी उम्मीद में बैठी है आएंगे और वो आ जाते हैं। भाई वो मूवी है, यहाँ करण अर्जुन गया तो दोबारा नहीं आना। वो माँ ऐसी रह जाएगी बेचारी जिंदगी भर। उनको ये नहीं चाहिए होता है कि बच्चा कितनी तरक्की कर रहा है, कामयाब हो रहा है। वो सिर्फ अपने बच्चे की केयर चाहती है कि खुश है कि नहीं। देखा आपने, कभी भी माँ फोन करती है ना आपको तो ये नहीं पूछती कि बेटा कितना बचा लिया, कितना कमा लिया। वो सिर्फ एक ही चीज पूछती है कि बेटा टाइम से खाना खा लिया। और आप कितने भी छुपाओ ना तब भी उनको पता लग जाता है। वो आपकी आवाज से पता कर लेगी कि